तो बता दें आपको कि 3 साल के मासूम बच्चे की मौत हो गई है और आज मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव अस्पताल पहुंच रहे हैं नागपुर, जहां पर पीड़ित बच्चों के परिवार से मुलाकात करेंगे। तो वहीं अब तक बता दें कि क्या क्या कार्रवाई हुई है। सबसे पहले डॉक्टर प्रवीण सोनी को गिरफ्तार किया गया, उनके भतीजे राजेश सोनी को भी गिरफ्तार किया गया था, उनसे पूछताछ की, लेकिन हालांकि उन्हें छोड़ दिया गया है। तो फिर अब श्रीसंत फार्मास्यूटिकल्स कंपनी के जो मालिक हैं, जो संचालक हैं, उन्हें भी चेन्नई से गिरफ्तार कर लिया गया है। तो छिंदवाड़ा में कफ सिरप कांड में बड़ा खुलासा हुआ है। बता दें कि 20 बच्चों की जान बच सकती थी। नागपुर के डॉक्टर ने अलर्ट किया था, डॉक्टर राजेश अग्रवाल ने अलर्ट किया था, पार्षद अनुज पाटकर के जरिए अलर्ट किया गया था। न्यूज 18 के साथ बातचीत में पार्षद का खुलासा हुआ है। तो ये सभी बच्चों की जान बच सकती थी, ये बड़ा खुलासा हुआ है। न्यूज 18 के साथ बात करते हुए उन्होंने बताया नागपुर के डॉक्टर ने इस पर अलर्ट भी किया था। डॉक्टर राजेश अग्रवाल ने अलर्ट किया था ये दवाई को लेकर, लेकिन किसी ने सुनवाई नहीं की। पहले शख्स हैं जिन्हें इस बारे में जानकारी इनपुट मिला था कि एक गलत दवाई जो है वो यहाँ के बच्चों को प्रिस्क्राइब की जा रही है, जिससे उनकी जान पर बनाई है। कैसे उन्हें ये जानकारी मिली थी, उन्हीं से जान लेते हैं। सर, कैसे आपको सबसे पहले ये पता चला था कि कुछ गड़बड़ चल रही है क्षेत्र में? कुछ ऐसे किडनी के पेशेंट तो एक दो थे, उसकी कुछ जानकारी चलती थी। पर मैं 17 तारीख की बात है, मैं नागपुर में था अपनी पत्नी के इलाज के लिए। डॉक्टर राजेश अग्रवाल हैं, कलर हॉस्पिटल के डॉक्टर हैं, शिशु रोग विशेषज्ञ हैं, हमारे पारिवारिक मित्र भी हैं। उनके बाद 2 बच्चे पहले से एडमिट थे किडनी के। जब तीसरा पहुंचा और सेम सिम्टम के साथ पहुंचा तो उन्होंने बड़ी चिंता के साथ और बड़ी सजगता के साथ मुझे फ़ोन लगाया। तो पहले तो मैं उनको धन्यवाद देना चाहता हूं कि उन्होंने सजगता दिखाई। उन्होंने कहा कि सेम इसके कारण से किडनी के पेशेंट आ रहे हैं और छोटे छोटे बच्चे आ रहे हैं, तो ये ऐसे ही नहीं हो सकता, सामान्य नहीं है ये। तो या तो ये कीटनाशकों को खुला रखने से कई बार बच्चे इनहेल कर लेते हैं, तो उसमें पर लगातार ऐसे बच्चे कर नहीं सकते। तो ये संभावना ज़्यादा है कि ये बच्चे पहले बीमार थे, इन्होंने स्थानीय डॉक्टरों से इलाज कराया था। तो ये संभावना ज़्यादा है कि या तो अमानक कोई दवाई इन्होंने इनहेल की या फिर कोई गलत इलाज हुआ। तो इसमें उन्होंने मुझे कहा कि आप स्थानीय प्रशासन को थोड़ा सा अलर्ट करवाइए। तो मुझे भी लगा गंभीर मामला है, मासूम बच्चों का मामला है। मैं चूँकि नागपुर में था, यहाँ था नहीं, तो मैंने तात्कालिक कलेक्टर साहब को फ़ोन लगाया। उसके बाद तुरंत मेरे को लगा, तो फिर मैंने एसडीएम मिस्टर यादव हमारे यहाँ पे हैं, और मिस्टर यादव को मैंने फ़ोन लगाया और उनसे मैंने निवेदन किया कि ऐसा ऐसा मेरे पास में डॉक्टर साहब का फ़ोन आया था, तो आपसे निवेदन ये है कि एक तो मुनादी वगैरह करवा दें वहाँ पे कि कीटनाशकों को घर में ना रखें स्टोर करके, और दूसरा कुछ अगर अमानक दवाइयाँ वहाँ पे बिक रही होंगी, मुझे रिधोरा गांव के बारे में डॉक्टर साहब ने बताया था, या कौन सा डॉक्टर वहाँ पे इलाज कर रहा था, उसमें थोड़ी जांच करा लीजिए। और इतना मैंने उन्हें जानकारी दी थी और उन्होंने इसमें कुछ कार्रवाई भी तुरंत चालू कर दी थी, तो उनको भी धन्यवाद। तो वासु हमारे साथ जुड़ गए हैं, जिन्होंने पार्षद अनुज पाटकर का इंटरव्यू भी लिया। वासु, जैसे कि हम सुन रहे हैं, पार्षद कह रहे हैं कि उन्होंने कलेक्टर को इसके बारे में जानकारी भी दी थी और इसके बारे में चेताया भी था, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं लापरवाही, कहीं ना कहीं देरी हुई। इस बात को गंभीरता से नहीं लिया गया कि 3 बच्चों की मौत किडनी फेलियर से हुई, लेकिन गंभीरता प्रशासन और सरकार की तरफ से नहीं लिया गया। बहुत जाहिर सी बात है, देखिए अगर किसी भी इनपुट को गंभीरता से लिया जाता तो फिर ये इतना बड़ा पैंडेमिक, मैं तो इसको कहूँगा, क्योंकि एक इतने से क्षेत्र में अगर इतनी सारी जानें चली जाएं तो ये किसी महामारी से कम नहीं है। लेकिन ये महामारी ह्यूमन मेड है, ये कोई नेचुरल कैलामिटी नहीं है, या इसको आप कोरोना जैसा नहीं कह सकते। ये तो एक लापरवाही है, ये तो एक लालच का पूरा नतीजा है कि आप एक गलत दवाई, एक अमानक दवाई चंद पैसे कमाने के लिए धड़ल्ले से लिखते रहे, धड़ल्ले से बेचते रहे, और वो फिर इतनी बड़ी जो है वो मुसीबत बन गई। 20-21 बच्चे अभी तक जान गंवा चुके हैं, 7-8 बच्चे अभी भी जिंदगी और मौत की जो जंग है उसको अस्पताल में लड़ रहे हैं। एक एक मासूम बच्चे का 6-6, 7-7 बार डायलिसिस हो रहा है। ये स्थिति जो है वो बनाई है और ये अपने आप में बहुत तकलीफदायक है, दुखदाई है। और इस पूरे मामले में ये बड़ा खुलासा न्यूज 18 पर सबसे पहले हुआ है कि इनपुट था, क्लू था,
कि कुछ गड़बड़ी चल रही है क्षेत्र में, और वो नागपुर के डॉक्टर ने दिया। जब परासिया से एक जैसे पेशेंट रेफर होकर लगातार नागपुर पहुंचे बच्चे, तो 2-3 बच्चों में जब उनको सेम सिम्टम नजर आए तो उन्होंने कहा कि ये सामान्य घटना नहीं है, कुछ ना कुछ गड़बड़ चल रही है। तो डॉक्टर साहब ने अपनी जिम्मेदारी निभाई। यहाँ पर जो अनुज पाटकर हैं, पार्षद हैं, वो उनके पारिवारिक मित्र हैं, उनको फोन करके बोला कि यार तुम्हारे क्षेत्र में कुछ गड़बड़ चल रहा है, थोड़ा सा ध्यान दो, प्रशासन से बात कर लो कि कहीं कीटनाशक में कोई के कारण तो कोई दिक्कत नहीं हो रही है या कोई अमानक दवाई तो वहां पर नहीं बिक रही है। और उन्होंने भी अपनी जिम्मेदारी निभाई। लेकिन अगर इस पूरे इनपुट को उसी समय गंभीरता से लिया जाता, कोल्ड ड्रिंक पे उसी समय पूरी तरीके से रोक लगा दी जाती, तो करीब 160 जो कोल्ड ड्रिंक की बोतलें बिकी हैं उस दौरान, और जिसके ये सबसे ज्यादा पेशेंट सामने आ रहे हैं, शायद वो रुक जाता तो आज 20 बच्चों की जान बच गई होती। क्योंकि जब ये इनपुट आया उस समय 2-3 बच्चे नागपुर पहुंचे थे और अब करीब 30 बच्चे वहां पे हो चुके हैं, जिनमें से 20-21 बच्चे हमने खो दिए हैं। ये बहुत बड़ा इनपुट है, और इस इनपुट पे अगर बड़ी कार्रवाई होती तो शायद ये स्थिति आज नहीं हो रही होती। जी बिल्कुल वासु, बहुत धन्यवाद आपका तमाम जानकारी साझा करने के लिए। तो कफ सिरप कांड में दवा कंपनी के मालिक की गिरफ्तारी के बाद सियासत गर्मा गई है। बीजेपी प्रवक्ता हितेश वाजपेयी ने पोस्ट कर कांग्रेस पर सवाल उठाए हैं। उन्होंने लिखा कि तमिलनाडु से जिस दवा निर्माता ने दवा में जहर मिलाया था, जिससे देश भर में 26 मौतें हुई, उसे मध्य प्रदेश पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। क्या कारण है कि बुलडोजर चलाने के लिए राहुल गांधी तमिलनाडु सरकार के खिलाफ आंदोलन क्यों नहीं कर रही है? कांग्रेस तमिलनाडु में किसको बचाना चाह रही है, और एक भी ट्वीट तमिलनाडु सरकार की इस घातक दवाई के विरुद्ध क्यों नहीं कर रही है? जरा समझिए कि कहीं ये कांग्रेस मोटा माल खाकर तो नहीं बैठ रही है। कफ सिरप मामले में न्यूज 18 का एक और बड़ा खुलासा आपको बता दें। कफ सिरप पर जानकारी देने से तमिलनाडु सरकार बच रही है। सूत्रों के हवाले से ये खबर हमें मिल रही है। कोल्ड ड्रिंक सिरप के उत्पादन और सप्लाई के राज्यों को कोई भी जानकारी नहीं दी गई, और किस किस राज्यों को सप्लाई किया है इसकी जानकारी भी तमिलनाडु अधिकारी नहीं दे रहे हैं। सिरप में सॉल्वेंट जो मिला है, जो कि जहरीला सॉल्वेंट है, उसकी सप्लाई करने वाले का भी पता तमिलनाडु सरकार की तरफ से, अधिकारियों की तरफ से नहीं मिल रहा है। किसी तरह का कोऑपरेशन तमिलनाडु सरकार नहीं कर रही है। डाइथिलीन ग्लाइकॉल यानी कि डीईजी, जो कि एक जहर है जो कि मिलाया गया था दवाई में, इसकी सप्लाई करने वाली कंपनी की भी कोई जानकारी तमिलनाडु सरकार नहीं दे रही है। आखिरकार क्यों तमिलनाडु सरकार ऐसा कर रही है? क्यों किसी तरह का कोऑपरेशन नहीं किया जा रहा है? बड़ा सवाल है। तो भोपाल से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। मेडिकल स्टोर पर फार्मासिस्ट का रहना बेहद जरूरी होगा। बिना फार्मासिस्ट के स्टोर नहीं चलेगा, और अगर चलाते हैं तो सजा होगी। फार्मेसी काउंसिल ने ये आदेश, नोटिस जारी कर दिया है। बिना फार्मासिस्ट के दवा बेचने पर भी रोक लगा दी है, और दवा दुकानदारों को फार्मेसी काउंसिल के निर्देश जारी हो गए हैं। इतना ही नहीं, बिना डॉक्टर के पर्ची के दवा नहीं देने के निर्देश भी जारी कर दिए गए हैं। तो रायपुर से